हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। सो आज आपको बताऊं कि आज हम जा रहे हैं मणिमहेश यात्रा में। अभी जो है चंडीगढ़ से निकल रहे हैं। इस टाइम हो चुका, सारे पहुंच चुके हैं हम। इस टाइम हमारी टीम 8-10 बंदे हैं। भोले का नाम लेके चल रहे हैं। अब यहाँ से निकलेंगे ऊना के लिए। बारिश भी बहुत तेज़ हो रही है। अपने पार्टनर ऑन द वे टू चंबा। चुटका दिया सनसेट। हेलो, गुड मॉर्निंग गाइस। सो मॉर्निंग हमारी चंबा में हुई है। अभी रेडी हो चुके हैं हम सारे। 6 बज गए हैं ठंडे पानी से। आई लव चंबा। चौरासी बंदे। ऑल द बेस्ट। हर हर शंभू। दूध कुंड है ये। हाँ बाबा लोग, हर हर महादेव। हर हर महादेव। बोले शंकर। तो हम चले थे 10 बंदे और इस टाइम बच गए सिर्फ। चला साथ था। अभी हम नीचे को उतरे थे, हमारे को बस साथ में ही मिल गया यहाँ पे। और बहुत खुशी हुई है, बहुत खुशी है इसको मिल के। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। सो आज आपको बताऊं कि आज हम जा रहे हैं मणिमहेश यात्रा में। अभी जो है चंडीगढ़ से निकल रहे हैं। इस टाइम हो चुका है 10:30 बजे का। तो देखो, अभी मेरे साथ सन्नी है, बाकी अभी हमारे 2-3 फ्रेंड्स हैं। उनको हम आगे से पिक करने वाले हैं। तो अभी निकलेंगे यहाँ से डायरेक्ट ऊना के लिए। फिर ऊना से एक फ्रेंड है और वो उसको पिकअप करना है। फिर वहाँ से चंबा। चलो बाकी आपको दिखाएंगे आगे रास्ते का सफ़र कैसा रहेगा। हर हर शंभू। क्या बोले तो भाई लोग अभी सारे पहुंच चुके हैं हम। इस टाइम हमारी टीम 8-10 बंदे हैं। भोले का नाम लेके चल रहे हैं। अब यहाँ से निकलेंगे ऊना के लिए। हर हर शंभू। टिकट ला देंगे ना। तो गाइस अभी मंगल डैम पहुंच चुके हैं, जो कि ऊना से 20 किलोमीटर पीछे है। ये बहुत ही बढ़िया व्यू है यहाँ का। एक जो आपने देखा, यहाँ पे है 26 गेट्स है इसके। भाखड़ा डैम इसके साथ लगता है। निकलेंगे यहाँ से ऊना के लिए। बारिश चेक करो, ये रहा। वहाँ पे बरखा लगी। हाँ भाई, अब प्रियांक आ गया अपने साथ। भाई कहाँ ले जा रहा है अब? चलते हैं अब हम परमोर बोले की चंबा, बोले की नगरी में चंबा जाएंगे अब। बारिश भी बहुत तेज हो रही है। ये अपने पार्टनर ऑन द वे टू चंबा। मिलते हैं बाकी, देखो आगे क्या होगा। तो वही यहाँ पे भी बिल्कुल भी बारिश नहीं हुई है। ये मत दिखा लो। ये देख लो मौसम कैसे चेंज हुआ है। और ये यहाँ चलो, अभी मौसम साफ हो गया है। मैं सोच के आया तो पहुंच गए। सिंपल सी बात खत्म। क्या बोले आप बोले देखते बच्चों का दृढ़ निश्चय है, इन्होंने जाना है।
क्या बोलते हो बाबा? उस्ताद जी वाह पठानकोट आ गया देख। यहाँ से मुड़ना ना। हाँ यहाँ से 42 है। चटरा दिया भाई। अभी खाना खाने रुके हैं, लंच टाइम, ठाकुर मार्केट के सामने। ये भाई क्या चल रहा है सफ़र? ये भाई यात्री वापस सारे ऊपर से आए हैं। मणि महेश कहते लंगर भी नहीं आया ऊपर। व्यू सनसेट। ये भाई ढलौजी पहुंचने वाले हैं अभी। व्यू देखो एक बार, अल्टीमेट। धुंध देख तो क्या बढ़िया लग रही है ना। फाइनली चंबा। चम्बे एंट्री हो रही पहले एम्बुलेंस निकली। वार्निंग बाबा, बोले ज्यादा नहीं उछलो। डिनर टाइम है। ये चंबा का चुगान पहुंच गए अभी हम। बढ़िया जगह है। बनाया अल्टीमेट है ना। हेलो गुड मॉर्निंग गाइस। सो मॉर्निंग हमारी चंबा में हुई है। अभी रेडी हो चुके हैं हम सारे। 6 बज गए हैं। ठंडे पानी से नहा के फुल ऑन एनर्जी चार्ज। आपको बाहर का व्यू दिखाता हूँ एक बार। देखिए ये है चंबा की पहाड़ियाँ। अभी जस्ट मॉर्निंग हुई है, सूरज भी नहीं निकला है। कुछ इस तरह का व्यू है चंबा का। अब हमारा नेक्स्ट जो स्टॉपेज है वो है भरमौर। भरमौर यहाँ से 60 किलोमीटर दूर। 60 किलोमीटर। अभी मैं वीडियो देख रही तो रोड जो है वो काफ़ी कंजस्टेड है। सिंगल रोड है बिल्कुल, मतलब पास वगैरह देने की जगह भी नहीं है। बाकी निकलेंगे अब यहाँ से, फिर देखते हैं आगे किस तरह का व्यू मिलने वाला है, क्या रोड रहेगा। अरे आ जाओ सारे ही आ जाओ, नीचे से आएंगे बैठ के। चौगान भी घूमे आएंगे। हो जाओ रेडी भाई, बंदे भी बड़ी है। अपने वाले तैयार हैं। शेर ये रूम था। टॉप भी अपना दिखा, पाथिंग टॉप। सुबह ये था, हमने रूम लिया था यहाँ पे। होटल सत्यम रेजेंसी है ये, चंबा चौगान के नज़दीक ही है। रोड देखो यहाँ के। अब निकल रहे हैं, दिखाएंगे आपको आगे का व्यू। ये चंबा की पहाड़ी है। मौसम ठीक है यार, ठीक है, साफ है मौसम। ऐसे ही रहना चाहिए तभी मज़ा आएगा। हाँ मतलब बारिश और तो कुछ नहीं। ये था वही रूम हमारा। आई लव चंबा। ये सही है, चौगान है ही चंबा का। वो थाने बस स्टैंड अभी आई ना हनी झंड कराई थी ब्लॉग कर दो। पता नहीं है, रावी जाए जब भी राबी भाई जी करो जी भाई जी थोड़ी राबी दूसरा बटवा वाली गाड़ी ओए ये है व्यू बाबा। मस्त है ना। ये चंबा बस स्टैंड है बिल्कुल ही। हाँ फोटो शूट टाइम। गाड़ी की हालत देख अपनी। पता भी लगना चाहिए ना मैं घूम के है।
ब्रेकफास्ट टाइम ये दूजा ही है साइलेंट साइलेंट Parte çabiçe asi Bawe log kithe mil se mile kashi Sabhi ki wo bade rehte hain shan सबसे भयंकर नाम जिसका सबसे ऊंचा महादेव नाम उसका डमरू वाला हेलो गाइस भाई अभी पहुंच चुके हैं भरमौर मार्केट में ये देखिए गुरमाणी माता और चौरासी मंदिर के दर्शन करने जा रहे हैं फिर इसके बाद भरमौरी माता और फिर हमारा ट्रैक स्टार्ट होगा मणि महेश का। अभी देखो टाइम कितना लगेगा कितना टाइम हो रहा है 10:30 मेरे हिसाब से 12-1 बज जाएंगे पहुँचते पहुँचते। बाकी देखते हैं मिलती है थोड़ी देर में। 84 मंदिर यहीं उतरेगा ऊपर ही हेलीपैड आई थिंक वो देख हो गया जाते भाई वीडियो 0 पर रखी ऑन ही नहीं की बस ने कैमरा रखे हैं हड्डी जगह तुमने आई में कहीं तो नहीं तो नहीं कितना मैं तो छोड़ का देख के आप वही बना